محفل مشاعرہ اور اپنے پسندیدہ شاعروں کے دلچسپ ویڈیوز کے لیے اپنے پسندیدہ چینل میراتھن مشاعرہ کو فوراً سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن بھی پش کریں تاکہ آپ کو نئے اپڈیٹس کی جانکاری فوراً مل سکے۔ میں اپنا فرض ادا کروں تو مجھے ان چند جملوں میں اس بات کو مکمل کرنا ہے کہ کچھ چیزیں زندگی میں اس طرح سے جڑی ہیں کہ انہیں الگ الگ دیکھنا کچھ اچھا سا نہیں لگتا، جیسے زندگی اور دل، دل اور محبت، محبت اور عشق، عشق اور آنسو، آنسو اور شاعری، شاعری اور غزل، غزل اور ترنم، ترنم اور محترمہ انجم رہبر صاحبہ۔ اگر میں اس بات کو کہوں تو نسائی لہجے کی ترجمانی میں تمام شاعرات کا کلام آپ نے سنا ہے، ہمیں فخر ہے، فلم انڈسٹری کو فخر اس بات پر ہے کہ ان کے پاس لتا منگیشکر ہے، ہمیں فخر اس بات پر ہے کہ ہماری ڈائس پر محترمہ انجم رہبر صاحبہ جیسا بڑا نام ہے۔ میں انتہائی عزت و احترام کے ساتھ ان سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ اس مائک پر یہاں تشریف لائیں اور اپنے خوبصورت کلام سے نواز کے ہمارے مشاعرے کو کامیابی کی سند دے دیں۔ میں ان سے گزارش کرتا ہوں، دیا خاموش ہے لیکن کسی کا دل تو جلتا ہے، چلے آؤ جہاں تک روشنی معلوم ہوتی ہے۔ زوردار تالیوں کی گونج میں استقبال کیجئے محترمہ انجم رہبر صاحبہ۔ صدر محترم، آدرنیہ ادھیکش مہودے، میرا چھوٹا بھائی دمدار بنارسی، اس کی محبتیں، میرا بھائی فاروق کی بھی محبتیں کہ کہا کہ میں بنارس آؤں۔ ایک بار مجھے اجازت دیجیے آپ، تمام شعراء اکرام، میری چھوٹی بڑی بہنیں، کوی حضرات، چار مصرے ملاحظہ فرمائیے۔ ارشاد۔ یہ کسی نام کا نہیں ہوتا، بیس بڑھانا، میں آگے پیچھے ہو جاؤں گی۔ یہ کسی نام کا نہیں ہوتا، یہ کسی دھام کا نہیں ہوتا، پیار میں جب دلک نہیں ٹوٹے، دل کسی کام کا نہیں ہوتا، دل کسی کام کا نہیں ہوتا۔ اب چار مصرے اور سناتی ہوں۔ غم کی الجھی ہوئی لکیروں میں، اپنی تقدیر دیکھ لیتی ہوں، آئینہ دیکھنا تو بھول گئی، تیری تصویر دیکھ لیتی ہوں۔ آپ مجھے میری شاعری سے محبت بھی کرتے ہیں، لیکن آپ داس جس انداز میں دے رہے، میں یہ کوئی نہیں کہ آپ کی ڈھیر ساری تالیاں یا میں نے اچھا شعر سنا دیا، لیکن مجھے احساس دلاتے رہیے آپ کہ آپ میری محبت میں یہاں بیٹھے ہیں، میری شاعری کی محبت میں یہاں بیٹھے ہیں، تو تھوڑا سا احساس رہے گا تو مجھے اچھا لگے گا۔ تیری تصویر دیکھ لیتی ہوں۔ اب ایک مطلب دو شعر سناتی ہوں۔ ہم سے پھر پیار کا اظہار کیا ہے تم نے، کیا کہنا، ہم سے پھر پیار کا اظہار کیا ہے تم نے، ہم سے پھر پیار کا اظہار کیا ہے تم نے، ہم سے پھر پیار کا اظہار کیا ہے تم نے، یہ تماشا تو کئی بار کیا ہے تم نے، یہ تماشا تو کئی بار کیا ہے تم نے۔ کیا کہنا ہے، میں یہ شعر سنا رہی ہوں
ये मतलब मैंने इसलिए सुनाया कि बनारस में मुझे ये शेर सुनाना है जी। रोज जाते हो आयादत के लिए गैरों की, रोज जाते हो रोज जाते हो आयादत के लिए गैरों की, रोज जाते हो आयादत के लिए गैरों की, रोज जाते हो आयादत के लिए गैरों की, मुझको तरकीब से बीमार किया है तुमने, वाह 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 वाह, मुझको तरकीब से बीमार किया है तुमने, किया है तुमने, क्या कहना, वाह बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा आप सुन रहे हैं, मुझको तरकीब से बीमार किया है तुमने। अब एक मतलब दो शेर सुनाती हूँ, अब ऐसे ही जरा सा बीच बीच में एहसास दिलाते रहिए, और अगर सब मिलके ये एहसास दिलाएंगे तो मुझे ज़्यादा अच्छा लगेगा। इन दोनों एक नई गजल पढ़ रही हूँ, अपनी बातों पे खुद गौर कर ले, वाह भाई शॉर्ट सुनाऊं लेकिन अच्छा सुना जाऊं, जी जी जी, अपनी बातों पे खुद गौर कर ले, मतलब सुनना, और सोचे ये क्या कह रहे हैं, अपनी बातों पे खुद गौर कर ले, अपनी बातों पे खुद गौर कर ले, और सोचे ये क्या कह रहे हैं, पहले अपने गरीबों में झांके, पहले अपने गरीबों में झांके, क्या कहना, जो हमें बेवफा कह रहे हैं, पहले अपने गरीबों में झांके, पहले अपने गरीबों में झांके। शुक्रिया, मैं फिर से पढ़ती हूँ ये मतलब, कमाल का मिसरा है, वाह वाह वाह, अपनी बातों पे खुद गौर कर ले, और सोचे ये क्या कह रहे हैं, पहले अपने गरीबों में झांके, जो हमें, आप बोल सकते हैं, जो हमें बेवफा कह रहे हैं, पहले अपने, और बड़ी बहन का तोहफा, बहुत सारी नई नस्ल मुझे नजर आ रही है, यहां भी है, सुनिएगा शेर, जिंदगी से बहुत दूरियां हैं, जिंदा रहना भी मजबूरियां हैं, जिंदगी से बहुत दूरियां हैं, जिंदा रहना भी मजबूरियां हैं, उनके हालात भी कोई देखे, उनके हालात भी कोई देखे, जहर को जो दवा कह रहे हैं, उनके हालात भी कोई, वाह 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 भाई, क्या कहना, वाह, जिंदगी से बहुत दूरियां हैं, जिंदा रहना भी मजबूरियां हैं, उनके हालात भी कोई देखे, जहर को जो दवा कह रहे हैं। और ये गजल का शेर तमाम छोटे बड़े मेरे भाइयों को, आप बनारस को नस करती हूँ, अंजुम की जिंदगी का आईना, या मेरी बहुत सारी बहनें बैठी हैं, औरत इतनी कमजोर नहीं होती जितना समझता है मर्द। अब शेर सुनाती हूँ जी, इरशाद, दिल जो टूटा तो कुछ गम नहीं है, तुमको पहचान ये कम नहीं है, दिल जो टूटा तो कुछ गम नहीं है,
पहचान, तुमको पहचान ये कम नहीं है। वाह, तुम जिसे जीत कहते हो अपनी, वाह वाह वाह, तुम जिसे जीत कहते हो अपनी, हम उसे तजुर्बा कह रहे हैं, तुम जिसे जीत कहते हो अपनी। कैसे पढ़ दूं शेर को, दिल करता है मेरा, दिल जो टूटा तो कुछ गम नहीं है, तुमको पहचान ये कम नहीं है, तुम जिसे जीत कहते हो अपनी, हम उसे तजुर्बा कह रहे हैं, अपनी बातों पे खुद गौर कर ले। क्या कहना, एक बार मुझे दुआओं से नवाजें, फिर मैं गजल सुनाती हूँ। मतला बराए मतला, लेकिन कुछ शेर मैं सुनाऊंगी। इरशाद, इरशाद। मैंने देखिए वो पुरानी डायरी बंद कर दी। हाँ। ईमानदारी से मैं सुना रही हूँ आपको। दमदार कहाँ चला गया, बस गाड़ी का, गाड़ी बाहर ही खड़ी रखी। दमदार अपनी डायरी खोले बैठा होगा। अच्छा ठीक है। सुना दूं मतला बराए मतला, मुझे अच्छा भी लगता है, लेकिन आज फैसला हो जाएगा तो इंशाल्लाह। जान भी अब दिल पे वारी जाएगी। कई सालों बाद आई, आज दिल करता है कि बनस वालों की दुआएं बहुत सारी फिर लेकर जाऊं। जान भी अब दिल पे वारी जाएगी, जान भी अब दिल पे वारी जाएगी, ये बला सर से उतारी जाएगी, ये बला सर से उतारी जाएगी। मतलब नहीं बना लेकिन है, जान भी अब दिल पे वारी जाएगी, ये बला सर से उतारी जाएगी। अब गजल यहां से शुरू होती है बनारस वालों। जाने कब वो आएगा परदेश से, जाने कब वो, जाने कब वो आएगा परदेश से, जाने कब वो आएगा परदेश से, जाने कब ये बेकरारी जाएगी, जाने कब ये बे, ये शेर अच्छा नहीं लगा आपको, मुझे मालूम है कि आप बहुत अच्छा सुन रहे हैं। जाने कब वो आएगा परदेश से, जाने कब ये बेकरारी जाएगी। वाह, अब शेर सुनाती हूँ। इरशाद, एक पल तुझ बिन गुजरना है कठिन, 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 जिंदगी कैसे गुजारी जाएगी। दोनों हाथ उठा के ताली मांगता है ये शेर। एक पल तुझ बिन, वाह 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 वाह, ये हो गया भाई, काम हो गया। एक पल तुझ बिन गुजरना है कठिन, जिंदगी कैसे गुजारी जाएगी, जिंदगी कैसे गुजारी जाएगी। हर जगह नहीं पढ़ती हूँ बाखुदा, लेकिन आप सुन रहे हैं, आप लोगों से बहुत पुरानी रिश्तेदारी है तो मैं सुनाती हूँ। एक पल तुझ बिन गुजरना है कठिन, जिंदगी कैसे गुजारी जाएगी। और फिर नौजवान भाइयों, मेरी बहनों, अपना हक छीनो। अंजुम का ये शेर, आसमां से चांद तारे नोच लो, आसमां से चांद तारे नोच लो, आसमां से चांद तारे नोच लो, कब तलक झोली पसारी जाएगी। वाह वाह वाह, आसमां से चांद तारे नोच लो,
कब तलक झोली पसारी जाएगी, वाह वाह वाह, इश्क के चक्कर में अंजुम एक दिन, इश्क के चक्कर में अंजुम एक दिन, प्यार के चक्कर में अंजुम एक दिन, जिंदगी बेमौत मारी जाएगी। अरे वाह वाह वाह, जिंदगी बेमौत वाह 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 जाएगी, जिंदगी कैसे गुजारी जाएगी जाएगी। अरे अभी कहाँ, अभी तो आपको, अभी तो आपको तीन चार गजलें और दो ढाई गीत कम से कम सुनाना है ये। हाँ तो मैं तो सुबह तक सुना दूंगी, आप रेल मंत्री से बात कर लीजिए वो गाड़ी। अरे रेल मंत्री से के, या हम तो प्रधानमंत्री के कॉन्स्टिट्यूएंसी में बैठे हैं, रेल मंत्री क्या भेजता है। चलिए क्या सुनाओ मुझे, आप कुछ बताएं। वो तो सुनाऊंगी मैं। हाँ हाँ जी, अरे आप कोई कुछ भी बढ़िया आप जी, मैं सुनाती हूँ। और तो कुछ भी नहीं पास निशानी तेरी, नहीं नहीं मैंने गलत गजल, ये मैंने यहाँ पढ़ी है, मैं जमजम भाई को देख रही हूँ तो डर लग रहा है मुझे, क्योंकि उन्होंने कहा कि जो यहाँ ना पढ़ी हो वो सुनाएं आप, सुनिए। हाँ मोहब्बतों का सलीका सिखा दिया मैंने, माइक फिर खराब कर दिया आपने, ये तो भाई मोहब्बतों का सलीका सिखा दिया मैंने, सच्ची गजल शुरू कर दिया आपने, मोहब्बतों का सलीका सिखा दिया मैंने, मोहब्बतों का सलीका सिखा दिया मैंने, तेरे बगैर भी जी कर दिखा दिया मैंने, तेरे बगैर भी जी कर दिखा दिया मैंने, दिया मैंने। वाह अब शेर सुन लो, बिछड़ना मिला तो किस्मत की बात है लेकिन, बिछड़ना मिलना तो किस्मत, बिछड़ना मिलना तो किस्मत की बात है लेकिन, बिछड़ना मिलना तो किस्मत की बात है लेकिन, तुझे शायर बना दिया मैंने, दुआएं दे तुझे शायर बना दिया मैंने, वाह वाह वाह, जहां सजा तस्वीरें, जहां सजा के मैं रखती थी तेरी तस्वीरें, जहां सजा के मैं रखती थी तेरी तस्वीरें, अब उस मकान में ताला लगा दिया मैंने, अब उस मकान में ताला लगा दिया मैंने, जो तेरी याद दिलाता था चहचहाता था, जो तेरी याद दिलाता जो था, तेरी याद था। दिलाता था चहचहाता था, जो तेरी याद दिलाता था चहचहाता, मुडेर से वो पर कबूतर के पीछे क्यों पड़े आप, मुडेर आप ऐसा लग रहा है सब में बहुत कबूतर उड़ा है। मैं क्या शेर पढ़ रही थी, जो तेरी याद दिलाता चहाता था, जो तेरी याद दिलाता था चहचहाता, वाह वाह, मुडेर से वो परिंदा, वाह गजल का ये मक्ता आप सबके नज़र, इरशाद, ये मेरे शेर नहीं मेरे जख्म है अंजुम, ये मेरे शेर नहीं मेरे जख्म, ये मेरे शेर नहीं मेरे जख्म है अंजुम, ये मेरे शेर नहीं मेरे जख्म है अंजुम, गजल के नाम पे
क्या क्या सुना दिया मैं, गजल के नाम पे क्या क्या नहीं, क्या क्या सुना दिया मैंने, वाह वाह वाह, तेरे बगैर भी जी कर दिखा दिया मैंने। एक मतलब दो शेर और सुनाती हूँ। इरशाद, कौन सी गीत भी सुनाएंगी? अभी रुक जाइए, एक मतलब दो शेर सुन लीजिए पहले, उसके बाद मैं गीत ही सुना देती हूँ। नहीं, वो सुना दीजिए जो आपका मन है वो तो सुना दीजिए। अच्छा, ले एक मतलब दो शेर सुना। जी जी। ये कौन जा रहा है मेरा गांव छोड़, गजल का मतलब, वाह वाह वाह, ये कौन जा रहा है मेरा गांव छोड़ के, ये कौन जा रहा है मेरा गांव छोड़ के, आंखों ने रख दिए है समंदर निचोड़ के। मैं शायरी सुनाना चाहती हूँ, वरना भी बहुत सारा ऐसा कलाम में भी है, ऐसा नहीं कहा है मैंने, लेकिन मैं चाहती हूँ कि अच्छा आपको नहीं अच्छा लगा ये मतलब, फिर से पढ़ती हूँ। वाह वाह। ये जा रहा है मेरा गांव छोड़, ये कौन जा रहा है मेरा गांव छोड़ के, आंखों ने रख दिए हैं समंदर निचोड़ के। अब शेर सुनाती हूँ। इरशाद। मैं अपनी शक्ल ढूंढती रहती हूँ रात दिन, मैं अपनी शक्ल ढूंढती रहती हूँ रात दिन, आईने तोड़ के आईने जोड़ के, आईने तोड़ के कभी, आईने जोड़ के। अब ये शेर आज फैसला कर दें आप कौन सा अच्छा है। आंधी का कोई खौफ ना खतरा हवाओं का, वाह, आंधी का कोई, आंधी का कोई खौफ ना खतरा हवाओं का, मैंने दिए बनाए हैं को तोड़ के। वाह वाह वाह। आंधी का कोई खौफ ना खतरा हवाओं का, मैंने दिए बनाए हैं सूरज को तोड़ के। और ये शेर भी आप सबको बतौर तोहफा, ताबीर बन के आने ही वाली है अब सहर, ताबीर बन के आने ही वाली है अब सहर, सूरज बना रही हूँ दिए जोड़ जोड़ के, अरे वाह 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 वाह, जोड़ जोड़ के। क्या कहना, वो खत भी तुझको मिल ही गया होगा जाने मन। सुनो शेर। वो खत भी तुझको मिल ही गया होगा जाने मन, वाह, सब कुछ लिखा है जिसमें तेरा नाम छोड़ के, सब कुछ लिखा है जिसमें तेरा नाम छोड़ के। वो गीत सुना देती हूँ जी। एक मतलब दो शेर की मुझे फरमाइश, तो मैं वो आप जरा सा सुन लीजिएगा वरना अच्छा नहीं लगेगा। तेरा वादा न पूरा हुआ, शाम से फिर सहर हो गई, तेरा वादा न पूरा हुआ, तेरा वादा न पूरा हुआ, शाम से फिर सहर हो गई। सुने, तेरा वादा न पूरा हुआ, शाम से फिर सहर हो गई, मुझको खिड़की में बैठे हुए आज भी रात भर हो गई। वाह वाह, मतलब बहुत अच्छा है। मुझको खिड़की में बैठे हुए
आज भी रात भर हो गई। अब ये शेर सुना, मैं जिस फ्लाइट से आई उसमें ज्यादातर लोग, कोई कतर से आ रहा था, कोई दोहा से आ रहा था, तो मैंने उनकी तराई और जो एक इंतजार, अब शेर सुनाती हूँ। दो दिलों को जुदा कर गई एक परदेश की नौकरी। दो दिलों को, दो दिलों को जुदा कर गई एक परदेश की नौकरी। वो भी पागल उधर हो गया, मैं भी पागल इधर हो गई। वाह वाह, अब तालियां बजा सकते हैं, अच्छा लगेगा। वो भी पागल उधर हो गया, मैं भी पागल इधर हो गई। अब सुनना मेरी बहनों, आप लोग भी सुने। घर के लोगों को हर बात का, तेरी मेरी मुलाकात का। घर के लोगों, घर के लोगों को हर बात का, तेरी मेरी मुलाकात का। पायलों से पता चल गया, वाह, चूड़ियों से खबर हो गई। पायलों से पता चल गया, चूड़ियों से। अब एक शेर आप दे ना दे, लेकिन अंजुम को अंजुम बना रहा है शेर। इरशाद, तन में बिजली सी लहराई थी, क्या कहना। याद किसकी थी क्यों आई थी, याद किसकी थी क्यों आई थी। तन में बिजली सी लहराई थी, याद किसकी थी क्यों आई थी। चलते चलते ये ठंडी हवा, क्यों पसीने में तर हो गई। चलते चलते ये ठंडी हवा, क्यों पसीने में तर हो गई। बहुत अच्छा शेर था, लेकिन खैर दुआएं तो है मेरे साथ। तन में बिजली महसूस करें सी लहराई थी, याद किसकी थी क्यों आई थी। चलते चलते ये ठंडी हवा, क्यों पसीने में तर हो गई। वाह वाह वाह, मुझको खिड़की में बैठे हुए। अब वो गीत आज भी रात भर हो, बहुत कुछ लिखा ये वादा, आइंदा आऊंगी सुनाऊंगी। लेकिन जिस गीत ने अंजुम को अंजुम बना दिया, वो गीत मैं बनारस में सुनाना चाहती हूँ। कई आवाजों ने गाया, लेकिन मैं चाहती हूँ कि मैं इसको सुनाऊं, सुना दूं। आप लोग थक गए ऐसा लगता है ना। चुक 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 रेल चली है जीवन की, चुक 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 रेल चली है जीवन की, चुक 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 रेल चली है जीवन की। हंसना रोना जागना सोना खोना पाना सुख दुख दुख सुख, चुक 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 रेल चली है जीवन की। अब जिंदगी की रेल कैसे चलती है, जीवन की रेल कैसे चलती है। आदरणीय अध्यक्ष महोदय से भी मैं आशीर्वाद चाहूँगी, बहुत आशीर्वाद मेरे को हमेशा मिला है। जब मैं मुश्किल से 17-18 साल की थी, जब मुझे बनारस में आई, मैं अपने वालिद के साथ आया करती थी, और बड़ी कर्म फरमाइयाँ हैं साढ़ दादा की, भगवान उनको खूब सेहतमंद बनाए और उम्र दराज करे। चुक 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 रेल चली है जीवन की, हंसना रोना जागना जोन खोना पाना सुख दुख दुख सुख, चुक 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 रेल चली है जीवन की।
पहला बंद, छोटी छोटी सी बातों से मोटी मोटी खबरों तक, छोटी छोटी सी बातों से मोटी मोटी खबरों तक, ये गाड़ी ले जाएगी हमको माँ की गोद उस कब्रों तक, ये गाड़ी ले जाएगी हमको माँ की गोद उस कब्रों तक, सब चिल्लाते रह जाएंगे रुक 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 रुक, छुक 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 रेल चली है जीवन की, छुक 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 रेल चली है जीवन की। अगला बंद और सुनाती हूँ। इरशाद, सामा बांध के रखो लेकिन चोरों से होशियार रहो, सामा बांध के रखो लेकिन चोरों से होशियार रहो, जाने कब चलना पड़ जाए चलने को तैयार रहो, जाने कब चलना पड़ जाए चलने को तैयार रहो, जाने कब सीटी बज जाए सिग्नल जाए झुक, छुक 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 रेल चली है। देखिए मैं जब मैं कहूँ कि छुक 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 रेल चली है तो आप अच्छे से जरा मेरा साथ दें, छुक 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 रेल चली है जीवन की। अब अगला बंद और सुनाती हूँ। देखें, पाप और पुण्य की गठरी बांधे सत्य नगर को जाना है, पाप और पुण्य की गठरी बांधे सत्य नगर को जाना है, जीवन नगरी छोड़ के हमको दूर सफर को जाना है, जीवन नगरी छोड़ के हमको दूर सफर को जाना है, ये भी सोच ले हमने क्या क्या माल किया है बुक, छुक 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 रेल चली है जीवन की। और आखिर बंद, ढेर सारी दुआएं लेकर मैं सफर करूंगी, रात और दिन में सुरेल के डिब्बे और सांसों का इंजन है, रात और दिन में सुरेल के डिब्बे और सांसों का इंजन है, उम्र है इस गाड़ी के पहिए और लहद स्टेशन है, उम्र है इस गाड़ी के पहिए और चिता स्टेशन है, जैसे दो पटरी हो वैसे साथ चले सुख दुख, क्या कहना, वाह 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 वाह। एक बार आप सब मुझसे बस दुआएं दे दीजिए, दोनों हाथों से तालियां बजाइए और फिर से मैं ये बंद पढ़ती हूँ। रात और दिन में सुरेल के डिब्बे और सांसों का इंजन है, उम्र है इस गाड़ी के पहिए और चिता स्टेशन है, जैसे दो पटरी हो वैसे साथ चले सुख दुख, छुक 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 रेल चली है जीवन की, हंसना रोना जागना सोना खोना पाना सुख दुख दुख सुख, छुक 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 रेल चली है जीवन की। वाह।